नंबर 1, जू जींस एक ऐसी कंपनी है जो अपनी जीन्स को सेठ चीतों के दांतों से फड़वाकर डिजाइन करवाती है। नंबर 2, कैनो क्रिस्टल एक ऐसा नदी है जो मौसम के अनुसार अपना रंग बदलती रहती है। नंबर 3, इंसान हो या कोई भी जानवर आंखें बंद करके कोई भी देख नहीं सकते, लेकिन आप जानकर चौंक जाएंगे कि ऊंट एक ऐसा प्राणी है जो आंखें बंद करके भी देख सकता है। नंबर 4, अभी आप जो स्क्रीन पर देख रहे हो ये आजादी की पहली सुबह 15 अगस्त 1947 सुबह का अखबार है। नंबर 5, अक्सर हमें कोई डिस्टर्ब करता है या कोई परेशान करता है तो हम उसे दिमाग मत खा बोलकर डांटते हैं, लेकिन क्या आपको पता है अगर वुड पिकर को ज्यादा भूख लगे और उसे खाना भी नहीं मिले तो वो अन्य पक्षियों की पीठ पर बैठकर चोंच से उसका दिमाग को खा जाता है।